Good evening, everyone, and welcome to the world of the International Fab Talks. As usual, we are back again, and today we are focusing on health. It could be physical health, it could be mental health as well. We'll get to know how mental health and physical health are related. And we have a very important person who's joining us all the way from Dehradun, Uttarakhand. He's going to share his journey with us today and enable us to understand the importance of mental health and how it has its effect on the physical health as well. Is there a cure or not? Why do some people have recurrence or relapse of certain diseases? We'll get to know from our specialist. He's none other than Dr. Pawan Sharma, the psychedelic. He's joining us all the way from the lovely city called as Dehradun, as I earlier mentioned. We've requested him to share his time to make us aware about the various diseases that are caused purely because our mind is the cause behind all of these diseases, the way we think, our thought process, etc. It could also be certain genetic factors as well, but most importantly, it could be our thought process or the way we think. Let's get to know more about it and find out how we could overcome the challenges of our mental health connected to our physical health. Join us to welcome our celebrity and guest for today. He's here on special request. Hello, sir, and welcome, sir. Thank you so much for being here with us. थैंक यू सो मच सर वेलकम बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोबारा हमारे लिए टाइम निकाल के आए हैं स्पेशल रिक्वेस्ट से आप यहाँ पर आए हैं खास कर के लिए अपने दर्शकों के लिए ये बताना कि मानसिक यू नो प्रभाव अपने शरीर पर कैसा यू नो प्रभाव हो सकती है यू नो द माइंड हाउ डज इट वर्क एंड व्हाट इज द इफेक्ट इट हैज ऑन आवर बॉडी सो लेट्स गेट टू नो मोर अबाउट इट एंड फाइंड आउट फ्रॉम डॉक्टर पवन सर एज टू हु इज व्हाट इज ही गोइंग टू शेयर Sir, I share your profile and then we begin the session. Yes. Sure, please. Thank you, sir. Friends, I'd like to go ahead and share sir's profile as to who sir is and then we begin the session. We have with us Dr. Pawan Sharma, also known as the psychedelic, a very humble person connected to wanting to bring a change. He's connected to, with all of us to bring a change in our thought process, in our health, in the way we communicate with people, a very down-to-earth person, polite and humble. He never takes advantage of anyone. He is a pure soul who I've met through all these years. He's one of the best persons who could give, you know, good advice, good suggestion for you to develop into a beautiful human being. Now, sir is also an NLP master practitioner and a coach. He is the founder of Progressive Universe of NLP and Forgiveness Foundation Society in Uttarakhand with a vision and a beautiful mission to make people aware about their mental health and well-being. So my dear friends, most of us are going down in life for one main reason. That is, we do not focus on giving importance to our mental health. What are the thoughts in our mind? How we think and what we do. So let us get the right kind of tips from our celebrity and guest today and get to know more about our physical health and mental health together. So thank you so much for being here with us. It's a privilege to have you here. Thank you again. Sir, thank you so much. Now, sir, the first thing that I'd like to ask you is, how are we going to discuss today about our health with regard to mental health and physical health? हमारे स्वास्थ्य के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर या किस तरह हमको समझाना चाहेंगे स्वास्थ्य के बारे में चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो या फिजिकल व्हाट इज इट सर बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल करा आपने आपको क्लियरली बताऊं कि जब हम पैदा होते हैं और हम इस यूनिवर्स में आए हैं तो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक ही कॉन्सेप्ट होता है वो होता है स्वस्थ रहने का हम हेल्दी होते हैं तभी पैदा हो सकते हैं और हम हेल्दी होते हैं तभी इस दुनिया में आते हैं इसके बाद जो भी कुछ हमारे पास इश्यूज आते हैं चाहे वो फिजिकल हो चाहे मेंटल हो चाहे रिलेशनशिप हो चाहे इकोनॉमिक कोई भी प्रॉब्लम आती है वो हमारे थ्रू बाद में जनरेट होती है थ्रू यूनिवर्स अगर हम आ रहे हैं तो एक हेल्दी बॉडी के साथ हेल्दी सोल के साथ हेल्दी माइंड के साथ ही आते हैं उसके बाद जब आप हेल्थ की बात करते हैं तो जनरली हम लोग एक कंडीशन है और हेल्थ बोलते ही हम अपने शरीर की तरफ देखना शुरू करते हैं कि हमारी बॉडी हेल्दी है या नहीं हमारी बॉडी स्ट्रांग है या नहीं हमारी बॉडी सुंदर है या नहीं सिर्फ इसी पैरामीटर्स पे हम अपनी हेल्थ को मानते हैं लेकिन हेल्थ इससे बढ़ के कई चीजें हैं हेल्थ हमारी मेंटल हेल्थ है यानी हमारी सोच कैसी चल रही है हमारे विचार कैसे चल रहे हैं और इसके साथ समाज में सोसाइटी में हमारी रेपुटेशन क्या है हमारे रिलेशनशिप कैसे हैं हमारी फाइनेंशियल वेलबींग कैसी है
और किस तरह से हम यहाँ पर सोसाइटी में कुछ कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं, ये सारी चीजों को देख करके तब आप किसी एक पर्सन को हेल्दी होना कह सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी एक हेल्थ कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो रही है, दैट मीन्स वो पर्सन अभी हेल्दी नहीं है। और आमतौर पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ कॉस्मेटिक हेल्थ यानी सिर्फ फिजिकल बॉडी पे ही ध्यान करते हैं, जबकि ये बात क्लियरली होती है कि सारी हेल्थ अगर एक दूसरे को सपोर्ट करती हुई होंगी और एक दूसरे के साथ सिंक करती होंगी, तभी एक ओवरऑल वेल बीइंग का वर्ड आता है। अगर वेल बीइंग है, दैट मीन्स ओवरऑल हेल्थ। अगर वेल बीइंग नहीं है, तो आपके पास हो सकता है फिजिकल हेल्थ है यानी मेंटल नहीं है, और अगर मेंटल है तो हो सकता है सोशल नहीं है, और अगर सोशल है तो हो सकता है शायद कहीं फाइनेंशियल पे ट्रबल हो रही होगी। इस तरह से आपने बहुत सारे एग्जाम्पल देखे होंगे लोगों के साथ जो एक अच्छे रिच फैमिली से होते हैं, अच्छे सेलिब्रिटी होते हैं, अच्छे अर्न करने वाले होते हैं, बड़े फेमस सेलिब्रिटीज होते हैं, लेकिन तब भी कहीं ना कहीं वो अपनी विचारों से, अपने थॉट से या अपनी मेंटल हेल्थ से सफर होने के बाद अपने सुसाइडल टेंडेंसीज जैसे एक्ट उठाते हैं, या कई बार वो पागल से हो जाते हैं। कई लोगों के आप फाइनेंशियल स्टेटस देखेंगे तो बहुत खराब है, या कई लोगों की जो रिलेशनशिप है वो उससे सफर कर रहे हैं, और ये आजकल बहुत हो रहा है। ये रिलेशनशिप्स चाहे फैमिली के हों, चाहे पेरेंट्स और उसके साथ बच्चे के हों, चाहे कपल्स के हों, तो इस तरह से हेल्थ का मतलब सिर्फ ये हो जाता है कि अगर हम सोशली, फाइनेंशियली, स्पिरिचुअली, मेंटली और फिजिकली इन सारे चीजों के साथ अच्छे हैं, तब हम हेल्दी होते हैं। और हेल्दी होना बीमारियों का ना होना या एब्सेंस ऑफ डिजीज नहीं है, ये होता है कि इन सारी चीजों के साथ हम कितना अच्छे से रह पा रहे हैं और कितना अच्छे से हम इन सब चीजों के साथ सिंक हैं और तालमेल बैठा पा रहे हैं। दिट इज कंप्लीट हेल्थ, ये पूरा स्वास्थ्य है। यस सर, बहुत बहुत धन्यवाद. यू हैव शेयर दैट वेरी वेल. आपने बहुत अच्छी तरीके से समझाया सर. दैट्स रियली नाइस. अब ज्यादा से ज्यादा लोग कॉस्मेटिक सर्जरीज पर ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, द एक्सटीरियर लुक, लेकिन जो अंदर यस मन में जो चल रही है, बहुत कम लोग काउंसलर्स के पास जाते हैं. बहुत कम लोग अभी भी झिझकते हैं, ब्यूटी पार्लर जाना या सैलून जाना, वहां पर अपने आप को मेकअप करना. द एक्सटीरियर पार्ट तो वो बहुत पैसे खर्च करते हैं, लेकिन एक काउंसलर के पास जाके बैठ के बात करना, या सही साइकोलॉजिस्ट के पास जाना एंड गेट जी करेक्ट टाइप ऑफ हेल्प फॉर देयर मेंटल हेल्थ, वो बहुत सारे लोग नहीं कर रहे. अभी भी डर रहे हैं बाहर आके, ये तोड़ के आना है बाहर. वॉट आई वुड लाइक टू से इज दे हैव टू ब्रेक दिस बैरियर एंड कम आउट एंड मीट द राइट काइंड ऑफ काउंसलर्स एंड गेट द राइट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन. दैट्स रियली नाइस वॉट यू शेयर. बहुत बहुत धन्यवाद सर. सर, अभी लोग अक्सर बीमार क्यों होते हैं, किस वजह से? सभी ठीक ठाक ही चलते हैं, अचानक बीमार हो जाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? जैसे कि अभी आपको बताया है कि हम सिर्फ और सिर्फ हेल्दी रहने के लिए ही पैदा हुए और हेल्दी रहने के लिए ही हम जीते हैं, लेकिन हमारे पास जो हेल्थ खराब होने का तरीका है वो आप देखेंगे तो मेडिकल साइंस भी ऑलरेडी बोल चुका है कि हमारी ऑलमोस्ट ऑल डिजीजेस साइकोसोमेटिक होती है, यस यानी वो डिजीज जो हमारे अंदर ब्रेन से पैदा होती है, हमारे विचारों से पैदा होती है। आप अगर देखेंगे तो हम इस समय जहां भी रह रहे हैं, जिस भी एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, वो कहीं ना कहीं इंफेक्शन से, बैक्टीरिया से और अदर ऐसे हार्मफुल इंग्रेडिएंट से भरा हुआ है जो कहीं ना कहीं हमारे शरीर को डैमेज कर सकते हैं, हमारी हेल्थ को नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन उसके बाद भी अगर हमारा इम्यून सिस्टम सही है यानी हमारा डिफेंस मैकेनिज्म वो सही है, तो हम पे ये सारी चीजें इफेक्ट नहीं करती। बार बार वेदर बदलता है, वेदर के चेंजेस होते हैं, फिर इसी तरह से क्लाइमेट बदलता है, इन्फेक्शंस हमारे आसपास हैं, वो सारी चीजें बचाने का काम हमारा डिफेंस मैकेनिज्म करता है। और वो डिफेंस मैकेनिज्म ये समझ लीजिए कि हमारी बॉडी का हर एक सेल्स अपने आप में एक इंटेलिजेंस है, वो खुद को मालूम है उसको कि उसको कैसे आपको बचाना है। लेकिन जब कभी हमारे पास कोई एक ऐसा नेगेटिव थॉट आ जाता है, एक ऐसा विचार आ जाता है जो हमारा सेंटर ऑफ फोकस हमारी हेल्थ और डिफेंस से हटके किसी और कंसर्न की तरफ शिफ्ट कर देता है, तो हमारा सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म वीक होकर के किसी और दूसरी चीज पे फोकस होकर काम करना शुरू कर देता है। तो हमारा डिफेंस मैकेनिज्म जिन बैक्टीरियाज को, जिन इन्वेडर्स को, जिन कनेक्शंस को या जिन इन्फेक्शंस को वो प्रिवेंट कर रहा था, हमारी बॉडी से निकाल के बाहर ले जाना रहा था, वो बाहर ना ले जा करके
उनसे कमजोर होकर के उनको बॉडी में आने का मौका दे देता है, और जैसे ही वो हमारी बॉडी में आते हैं हमारे सेल्स को, हमारे जीन्स को, हमारे जेनेटिक्स को डिस्टर्ब करते हैं, और तुरंत जैसे ही वो चेंजेस आते हैं हमारी बॉडी में, वो बॉडी हमारी कई बार एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है, उस वजह से जो दोनों के बीच में फाइट होती है वो हमारे लिए डिजीज के रूप में बाहर आती है। और इन डिजीज के बहुत सारे नाम हैं अलग अलग अलग, और मोस्ट कॉमनली अगर आपको बताएं तो वो दैट इज एलर्जी। अगर एलर्जी ही किसी को है तो यकीनन वो एलर्जी किसी पर्टिकुलर चीजों से होंगी, इसका मतलब कि आपकी बॉडी उसके साथ सही से तालमेल नहीं बैठा पा रही है, और वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी ने सोच से समझ लिखा हुआ है कि हमारा डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम उसको ल्यूपोल को हैंडल नहीं कर पा रहा है, तब वो एलर्जीज हमारे पास आ रही है। इसी तरह से जब कोई नेगेटिव थॉट होता है, इश्यू होते हैं, वो सारे इश्यू हमारा ब्रेन, हमारा सबकॉन्शियस माइंड और हमारी नॉलेज और लर्निंग के हिसाब से उसको सॉल्व करने की कोशिश करता है, लेकिन जब कभी वो उसको सॉल्यूशन नहीं ले पा रहा होता है अपनी इंटेलिजेंस के हिसाब से और बहुत समय तक अपने पास रखता है, एस्टिमेटेड है कि 60 दिन यानी 2 महीने करीबन जब तक उसको वो सॉल्यूशन नहीं मिलता है, तो वो हमारे न्यूरोलॉजी, हमारी फिजियोलॉजी की तरफ ब्रेन वो इश्यू को ट्रांसमिट कर देता है, और वो हमारी फिजियोलॉजी में शरीर के उस पार्ट को डैमेज करती है या उस पार्ट तक पहुंचती है जो सबसे ज्यादा वीक होता है, या कह लीजिए जिसके लिए हम बहुत ज्यादा कई बार कंसर्न भी होते हैं। अगर आप देखेंगे कुछ लोग अपने बाल को लेकर बहुत ज्यादा कंसर्न है, अपनी स्किन को लेकर कंसर्न है, या किसी पर्टिकुलर ऑर्गन को लेकर के वो थोड़ा सा चिंता में है, ऑटोमेटिकली जब वो इश्यूज सॉल्व नहीं होता तो वो उनके बाल, स्किन या पर्टिकुलर उस ऑर्गन को लेकर के डैमेज करना शुरू कर देता है, क्योंकि हमारा ब्रेन नहीं को नहीं जानता, वो हाँ को समझता है। तो जिस ब्रेन को भी आप डाउट भी दे रहे होंगे बजाय स्ट्रेंथन करने के, वो उस डाउट पे ही जाके इफेक्ट करता है और उस ऑर्गन को डैमेज करना शुरू करेगा, उस ऑर्गन से जुड़ी हुई आपके पास डिजीज आना शुरू हो जाती है, प्रॉब्लम आती है, और जब कभी इसको मेडिकली चेकअप कराया जाता है तो नो डाउट किसी ना किसी मेडिकल टर्म्स की डिजीज के रूप में वो सामने होती है, और देन उसका ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है। तो असल में हम जो केमिकल्स खा रहे हैं, जो दवाइयां खा रहे हैं, वो एक ट्रीटमेंट के फॉर्म में खा रहे हैं। कई ऐसी बीमारियां जिनका क्योर नहीं है हमारे पास, सिर्फ ट्रीटमेंट है। अगर डायबिटीज हमारी डायग्नोज हो गई, अगर थायराइड डायग्नोज हो गया, ब्लड प्रेशर डायग्नोज हो गया, कैंसर डायग्नोज हो गया, कोई ऐसी बीमारियां डायग्नोज होती हैं, इनको हम लोग ऑटो इम्यून डिजीज कहते हैं। ऑटो इम्यून डिजीज का मतलब हो जाता है कि हमारा डिफेंस मैकेनिज्म हमारे ही अगेंस्ट काम करना शुरू कर देगा, यानी वो गुड सेल्स, हेल्दी सेल्स और इल सेल्स दोनों के बीच में डिफरेंस नहीं समझता, वो सिर्फ मारना शुरू कर देता है। तो ऐसे में हमारे हेल्दी सेल्स भी डैमेज होते हैं और हमारे पास ऑटो इम्यून की डिजीज शुरू हो जाती है, जिसका लाइफ टाइम सिर्फ ट्रीटमेंट चलता है, क्योर नहीं होता। और अगर हम उस इश्यू को रिजॉल्व करना चाहें, उसको टच करेंगे, तो हमारी डिजीज भी ठीक होना शुरू कर देती है। धन्यवाद सर, थैंक यू फॉर शेयरिंग दैट, दैट्स रियली वेरी नाइस। नाउ सर, हमने ये भी देखा है लंबी बीमारियों का कारण हमें नहीं मालूम, बहुत सारे लोग लंबी बीमारियों का या क्रॉनिक इलनेस ऐसे बोलते हैं ना, तो इसके कारण क्या है सर, आप बता सकते हैं? जरूर। पहले तो आपको ये बता दूं कि जो बीमारी होती है, कोई भी इलनेस है, ये हमारी स्टेट है, मेंटल स्टेट है, और स्टेट कभी भी बदल सकती है। जैसे आप खुश हैं, मुस्कुराएंगे, यू आर इन हैप्पी स्टेट, और थोड़ा सा आपने विचार कुछ नेगेटिव लाए, यू आर इन सैड स्टेट। तो हम हर पल अपनी स्टेट्स में शिफ्ट करते हैं, एक स्टेट से दूसरी स्टेट, दूसरी से तीसरी, और अच्छी स्टेट में रहना ही हमारी सबसे बड़ी खोज है। इसके लिए हम कई बार पॉपकॉर्न खाते हैं, मूवी देखने जाते हैं, एडवेंचर करते हैं, या बाहर जाते हैं, महंगी चीजें कपड़े खरीदते हैं, कुछ भी काम जो आप करते हैं, दोस्तों से मिलते हैं, उन सब का कारण एक ही होता है कि आपको एक अच्छी स्टेट में रखने का। और अगर अच्छी स्टेट नहीं आएगी तो वो नेगेटिव स्टेट आएगी, और वो नेगेटिव स्टेट हमारी इलनेस होती है, और ये इलनेस की स्टेट कभी आती है और उसके बाद निकल जाती है जैसे ही आप ठीक होंगे। लेकिन अगर आप बहुत समय तक उसी स्टेट में रह गए तो वो स्टेट कंटिन्यूस बनी रहेगी। जैसे हमारे पास अगर दुख आता है तो वो दूसरे दिन हटके नॉर्मल भी हो जाता है, लेकिन अगर ये दुख बहुत समय तक बना रहे, एटलीस्ट 21 या 22 दिन के आसपास, तो ये एक डिप्रेशन में कन्वर्ट हो जाता है, यानी अब ये स्थायी दुख हो जाता है, अब आप हर वक्त सैड रहेंगे।
इसी तरह से जो बीमारी हमारे पास आती है ये एक शुरुआत है, वो हमें अलर्ट करती है कि हमारी स्टेट गलत है, हमें अपनी स्टेट को चेंज करना चाहिए। और अगर हम उस पर चेंज नहीं करते हैं और इस स्टेट में बहुत लंबे समय तक रहते हैं, तकरीबन 6 महीने के आसपास तक, तो ये क्रोनिक इलनेस में बदल जाती है। यानी अब ये वो बीमारी हो जाती है जिसके साथ हम रहना शुरू कर देते हैं और हम आदी हो जाते हैं, और ये क्रोनिक इलनेस हमेशा हमारे एक लाइफ का पार्ट बन जाती है। और अगर हम समय रहते इसको ठीक नहीं करते हैं तो ये हमारे जेनेटिक्स जीन्स की संरचना को बदलती है, जेनेटिक्स के काइंड को बदलती है, और इसी तरह से जब कभी हमारे आगे फ्यूचर में जनरेशन पैदा होती है तो वो उसी क्रोनिक इलनेस के साथ पैदा होती है, क्योंकि वो जीन्स आगे वाली जनरेशन तक पास ऑन हो जाते हैं। तो ये क्रोनिक इलनेस का तरीका यही है कि इसमें बेस्ट होकर के आप अपने उस कॉज को जानें, उसको समझें और रिजॉल्व करें। क्रोनिक आने पर कई बार इसके रिकवरी यहाँ नहीं हो पाती हैं, तो लाइफ टाइम तक इनके साथ रहना पड़ता है। इसी तरह से जब कभी कोई थेरेपी लेता है, कोई मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के पास जाता है, बात करता है, तो अगर वो क्रोनिक डिजीज के जो इश्यू है जो उसने बहुत सालों से पाल रखा है अपने पास, अगर वो उसे निकालना शुरू करेगा या रिजॉल्व करना शुरू करेगा तो तुरंत वो क्रोनिक इलनेस से बाहर आकर के वेलनेस की तरफ जाना शुरू कर देगा। क्रोनिक का मतलब होता है बहुत पुराना रखा हुआ। तो वो इश्यू है या बीमारी है जो आपने संभाल के रखी है। और कई बार ऐसा होता है कि जब हमारी बॉडी अलार्म कर रही होती है कि हमारे पास कुछ बीमारी के सिम्टम्स, डिसकंफर्ट के सिम्टम्स आ रहे होते हैं, हम उसको बाईपास करते हैं, हम उसको इग्नोर करते हैं, हम कहते हैं कभी हो रहा है, जाने दो जाने दो जाने दो, और रखे रहते हैं। ऐसे कई पेशेंट हम लोगों के सामने आए हैं जिनको एक साथ कभी स्ट्रोक हुआ है और पता चला कि उनके हार्ट में 3 जगह पे क्लॉटिंग थी। यानी वो 3 क्लॉटिंग एक बार में नहीं आई, शुरू हुई है एक करके, और उसको हम कई बार इग्नोर करते रहे, बाईपास करते रहे, छोड़ते रहे, उसको हमने अलर्ट नहीं करा। तो नो डाउट एक सेल अगर खराब है तो वो अपने साथ और ज्यादा सेल बनाना शुरू कर देता है, वैसे डैमेज करने वाले। आपको ये जान के अच्छा लगेगा कि हमारी बॉडी दिन भर में एक सेल ऐसा खत्म करती है जो शायद फ्यूचर में कभी भी कैंसर बन सकता है, उसको डायग्नोस करती है और उसको खत्म करती है। लेकिन जब हम उसका अटेंशन किसी और तरफ डाइवर्ट कर देते हैं, जैसे ओवर थिंकिंग, स्ट्रेस, किसी और चीज की टेंशन, परेशानी, तो हमारी बॉडी अपने प्रिवेंशन पे काम ना करके किसी और स्ट्रेस पे काम करना शुरू कर देती है। इसी तरह से हम जब खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमारी बॉडी को उस खाने को पचाने के लिए अलार्म देता है कि अब हमारा काम है इस खाने को पचाना। लेकिन जब आप देखेंगे कि जब उसके पास ब्रेन के पास ओवर थिंकिंग आ जाएगी, कोई नेगेटिव थॉट्स आ जाएंगे या कोई इश्यू या स्ट्रेस आ जाएंगे, तो हमारा वो खाना भी डाइजेस्ट नहीं होता, और वो डाइजेशन खराब हो जाने की वजह से हमारे को भूख नहीं लग रही होती है, और हमारा जो खाया हुआ खाना है वो कहीं ना कहीं एक स्टोरेज में जाता है, वो डैमेज करता है, तो हमारे अंदर ओबेसिटी और उससे जुड़ी हुई कई और बीमारियां वो शुरू होती हैं। इसी तरह से आपने देखा है कि लीकी गट, हमारा लीकी गट होने लगता है, डैट मीन्स गट के ऊपर जो एक प्रिवेंटिव लेयर है वो प्रिवेंटिव लेयर डैमेज हो रही है। इट इज जस्ट लाइक ओजोन, जैसे ओजोन हमारी पृथ्वी को बचाती है, अर्थ को बचाता है दूसरे प्रिवेंशन अंतरिक्ष से, वैसे ही हमारी बॉडी में लेयर होती है जो कि लीक की गट करने में वो केमिकल हट जाता है, तो हमारा गट लीक हो जाता है, उसके अंदर एसिड और अदर केमिकल्स आना शुरू हो जाते हैं। तो हमारा ब्रेन को मालूम है, उसको सेल्स को मालूम है कि कैसे कोऑर्डिनेशन करके सिंक होके काम करना है, लेकिन हमारा एक नेगेटिव थॉट, एक स्ट्रेस या एक ओवर थिंकिंग हमारे उस वेलनेस के काम से डाइवर्ट करती है और हमें इलनेस की तरफ ले जाती है। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू डॉक्टर पवन फॉर शेयरिंग दैट। सर, अभी हमने देखा है शारीरिक दर्द और मानसिक संबंध के बीच में कुछ ना कुछ तो संबंध है, तो ये संबंध क्या है और इस संबंध से बाहर कैसे निकले, क्योंकि अक्सर हमने देखा है जो मन में होते रहता वो शरीर के ऊपर भी दिखने लगेगी या यू नो प्रभाव होगा, तो आप इसको एक्सप्लेन कैसे कर पाएंगे सर? जरूर, आप ये मान सकते हैं कि जब हम बने हैं तो हमारी जो इनर वर्ल्ड है वो बाहर के वर्ल्ड से कनेक्ट करने का एक सोर्स है हमारी बॉडी। आप आउटर वर्ल्ड से जिस तरह से भी कम्युनिकेट करते हैं वो आपकी बॉडी है,
और ऐसे ही आपका एक इनर वर्ल्ड है, वो हमारा ब्रेन करता है, वो हमारा माइंड काम करता है। आप जब भी खुश होंगे आपका चेहरा उसको स्माइल के रूप में एक्सप्लेन करेगा, आप गुस्सा करेंगे तो आप आउटर वर्ल्ड को अपने भाव भंगिमाओं से, अपने एक्सप्रेशन के थ्रू डिलीवर करेंगे। इसी तरह से आप चलना चाहते हैं, कहीं जाना चाहते हैं, उठना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, ये सब कुछ आपकी फिजियोलॉजी के थ्रू एक्सप्रेस होता है। ऐसा ही जब कभी स्ट्रेस, परेशानी बहुत ज्यादा हमारे पास होती है, तो जैसा मैंने आपको बताया कि हमारी न्यूरोलॉजी और फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी और न्यूरोलॉजी दोनों में इंटरकनेक्ट है, और वो जैसे ही देखता है ब्रेन के हमें सॉल्यूशन नहीं मिल रहा, तो हमारे ब्रेन के, हमारे शरीर के कुछ एक सर्टेन पार्ट्स जो कि हमारे ब्रेन के अलग अलग डिपार्टमेंट से कनेक्टेड हैं, वो उन तक वो पेन पहुंचाना शुरू करता है। जैसे कभी हम स्ट्रेस पे आते हैं, कोई चिंता करने लगते हैं ये काम कैसे होगा कैसे होगा कैसे होगा, और तुरंत हमारा सिरदर्द होना शुरू हो जाता है। और जब सिरदर्द शुरू होने लगता है तब आप देखेंगे कि हम तुरंत अपने एक्सटर्नल बॉडी पे काम करना शुरू करते हैं। ऐसे ही जब हमारा बुखार होने लगता है या हमारे पास स्ट्रेस आ जाए अनसर्टेनिटी का, एंग्जाइटी, जैसे एग्जाम कैसे होगा, इंटरव्यू कैसे होगा, तो हमारा स्टमक अपसेट हो जाता है। दैट मीन्स कि हमारी फिजियोलॉजी जहां से कनेक्ट है, जहां से भी हमारा ब्रेन कनेक्ट है, वो उस सर्टेन पॉइंट पे दिक्कत देगा। ऐसे ही आपको ये बता दूं कि जिन लोगों को फैमिली की स्ट्रेस होती है, वर्किंग का बहुत ज्यादा काम होता है, उनके शोल्डर पेन होने लगते हैं और वो शोल्डर बहुत लंबे समय तक चलते हैं। ऐसे ही कुछ लोग जिनको बहुत ज्यादा प्राउड होता है, घमंड होता है, उनके घुटने यानी नी पेन्स रहते हैं। और मैक्सिमम लोगों में आप देखेंगे जिनको भी ईगो की प्रॉब्लम है, वो सारे घुटनों की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। ऐसे ही जो लोग आडंबर करते हैं, दैट मीन्स किसी के सामने कुछ और दिखाना और फेक कैरेक्टर बनाना, उनको साइटिका का डर होता है, यानी कमर का दर्द होगा, यानी वो बताता है कि आपने कुछ और काम कर रखा है और ये दूसरी तरह से होगा। इसी तरह से जो लोग डरे हैं अचानक, जिनके पास फियर ज्यादा रहता है, वो लोग फ्रीज कर जाते हैं, उनके शोल्डर फ्रीज हो जाएंगे, उनके कई बार आर्थराइटिस हो जाएगा, घुटने पैर हाथ वो जाम हो जाता है ऑर्गन। इसी तरह से जो लोग बहुत ज्यादा डरते हैं, उन लोगों को आप देखते होंगे फिट्स आ जाते हैं और उनके पास पैरालिसिस होने का भी काम होता है, वो स्ट्रोक आ जाएगा, तो उनका नॉर्मली लेफ्ट वाला अंग जो है वो सेफ होकर के राइट वाला अंग तुरंत ही पैरालाइज हो जाता है। मैक्सिमम पैरालाइज लोगों को देखेंगे आप, तो उनका राइट साइड ज्यादातर पैरालाइज होता है, क्योंकि लेफ्ट साइड में हार्ट होता है तो हमारा ब्रेन उस हार्ट को बचाता है और राइट साइड वाले को, एरिए को शट डाउन कर देता है। क्योंकि जब भी स्ट्रेस आता है, हमारा ब्रेन एक जनरेटर की तरह से काम करता है और वो ओवरलोड होने पर जरूरी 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 अंग को, वाइटल ऑर्गन्स को ही काम में रखता है, बाकी ऑर्गन को शट डाउन करता है। इसलिए कई बार बहुत ज्यादा स्ट्रेस आने पर लोग फेंट हो जाते हैं, बेहोश होकर के गिर जाते हैं। दैट मीन्स उस समय बॉडी कहती है शट डाउन, हम इसको रिवाइव करना है, रिसेट करके फिर से स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से हमारे ब्रेन के अंदर अलग अलग पार्ट्स हैं, अलग अलग एरिया हैं, वो एरिया से जुड़ा हुआ जो भी इमोशन, स्ट्रेस या अनसॉल्व इश्यू, अगर वो इश्यू है तो वो इश्यू उस बॉडी सर्टन के उस पार्ट को डिलीवर कर दिया जाएगा। आप देखते होंगे जबकि जिनको डर लगने लगता है तो उनके पैर कांपने लगते हैं और पैर कांपने के साथ नम हो जाते हैं, डेट मीन्स चल नहीं पा रहे हैं, यानी उनका ब्रेन उनको कहता है बस अब यहीं खड़े होकर गिर गए। ऐसे कुछ लोगों के हाथ कांपने लगते, अगर हथेलियों पे पेन हो रहा है तो भी उनको वहीं पे आता है स्ट्रेस के साथ, शिवरिंग होगी, पसीना आएगा। तो ये सारे फिजिकल सिम्टम्स आपके मेंटल कंडीशन के ऊपर डिपेंड है। अगर कोई भी फिजिकली चैलेंज आ रहा है, दैट मीन्स देयर आर सम इश्यूज इन आवर ब्रेन जो अभी हमें फिजिकली रिफ्लेक्ट हो रहा है। आजकल आप जितने भी डॉक्टर्स को देखेंगे, दे आर मोस्ट अवेयर, अगर उनको बोला जाता है कि हमारे शरीर में दर्द हो रहा है, बॉडी में पेन है और हमारी भूख ज्यादा नहीं लग रही है, वो सबसे पहले पूछते हैं आपको कोई स्ट्रेस है क्या, आपका काम कैसा स्ट्रेस हो ले। और इसी तरह से स्ट्रेस अब आप आंखों पे भी आने लगा, क्योंकि जितने लोगों को आप देख रहे होंगे कैटरिक का प्रॉब्लम है या कम दिखाई देता है, वो एक हाई लेवल के स्ट्रेस से बाहर जाते हैं। अगर आप जाने तो आप, एक बहुत पुरानी कहावत है जिसमें कहा जाता है कि आंखें हमारे दिमाग की खिड़की हैं, यानी किसी की आंखों को देख करके आप उसके ब्रेन के अंदर क्या चल रहा है ये जान सकते हैं। तो सबसे पहला इफेक्ट हमारी आंखों से होता है। तो इस तरह से स्ट्रेस के, डिस्कम्फर्ट के, अनश्योरिटी के, अनसॉल्व इश्यूज, ये जितने भी हमारे ब्रेन में चल रहे होते हैं न्यूरोटिक, ये सारे हमारी बॉडी को ट्रांसमिट होते हैं
और ये ही क्रोनिक डिजीज बन जाते हैं और ये हमारी बॉडी के पेन बन जाते हैं। थैंक यू डॉक्टर पवन फॉर शेयरिंग ऑल ऑफ दैट. आपने बहुत क्लियर स्पष्ट रूप से बताया कि भाई क्या हो सकता है अगर हमारा थॉट प्रोसेस या हमारे जो मानसिक प्रभाव जो है अपने शरीर पर किस तरह नेगेटिव इफेक्ट हो सकता है. दैट्स रियली वेरी नाइस बिल्कुल डॉक्टर पवन सर. मैं ये आपसे पूछना चाहूंगी, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, अंदर से बहुत दर्द भरे कहानी उनका है लेकिन बाहर खुशी से वो स्माइल करते हैं, अपने गम को छुपाते हैं, ये कैसे कर पाते, और अपने अपने आप अंदर मजबूत रहते हैं जितना भी फेस कर, कितना भी टॉर्चर उन लोग सह रहे हैं समझो, फाइनेंशियल फिजिकल इमोशनल जो भी हो, लेकिन जब किसी से मिलते हैं ना तो वो उनके चेहरे पर वो मुस्कुराहट रहती है. बाहर वालों को नहीं मालूम होता कि इनके साथ कुछ बुरा भी हो रहा है लेकिन वो नहीं दिखा रहे दुनिया को, या उनका शरीर भी नहीं दिखा रहा, तो दे आर बैलेंसिंग इट वेल. ये कैसा संभव है? बिल्कुल। एक्चुअली ऑड मैन आउट का सिस्टम होता है कि जब भी आप सोसाइटी से ऑड होंगे लोग आपसे दूर हो जाएंगे, और इनको आप देखेंगे तो दे आर फेकिंग स्माइल, उनकी स्माइल फेक होती है, यानी वो सिर्फ फोटो तक होगी। अगर आपको रियल स्माइल जाननी है तो आप लोगों की आंखों में देखिए, आंखों के ये जो किनारे वाले हिस्से होते हैं यहाँ पे क्रो फिट बोलते हैं, दैट मीन्स कोई हंसेगा तो वो आंखों से भी हंसेगा, यहाँ पे लकीरें पड़ जाएंगी तीन, जिसको हम लोग क्रो फिट बोलते हैं टेक्निकली, तो वो रियल में स्माइल कर रहा है। और मैक्सिमम टाइम आप देखेंगे कि जो लोग ज्यादातर स्माइल करते हैं वो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा पेन है जो अंदर हाइड करे हुए। अगर आप चाहें तो उनको ये बोल सकते हैं, कभी को ऐसा आप लोगों से टकराए तो आप उसको ये कह सकते हैं कि आप मेरे साथ कॉन्फिडेंट हैं, सेफ हैं, और आपकी बातों को हम बहुत ही कॉन्फिडेंशियल रखेंगे, प्लस आप हम पे भरोसा कर सकते हो, कृपया अपनी बात बोलो, प्लीज अपनी बात हमें प्रॉब्लम बताओ। तो आप देखेंगे कि वो आपको एक ट्रस्टेबल पर्सन जैसे ही पाएंगे वो तुरंत अपनी बातें आपके साथ डिस्कस करना शुरू कर देंगे। हाँ, इसे ऐसे ही लोग आपको आप अक्सर न्यूज में देखते होंगे, अरे ये कल तक तो बहुत अच्छा हंसा मुस्कुराता था, आज तो इसकी सुसाइडल खबर आई है, या स्ट्रोक आ गया इसको, अरे ये कैसे हो गया, हार्ट अटैक कैसे आ गया। तो ये इसीलिए आता है क्योंकि ये लोग मैक्सिमम टाइम फेक करके बाहर वालों को नहीं बताते हैं कि क्या हो रहा है, और अंदर जब भी वो स्ट्रेस रहता है देयर आर सो मच इम्बैलेंस ऑफ केमिकल्स। ये आप इस तरह से मान लें जैसे ज्वालामुखी के अंदर बार बार प्रेशर कम्युलेट हो रहा है, और वो प्रेशर जब भी ब्लास्ट होगा तो वो कहीं ना कहीं से डिजास्टर करके बाहर आएगा। तो ऐसा ही उनके पास कोई न्यूरोटिक थॉट पड़ा हुआ है जो अभी तक सॉल्व नहीं हो पा रहा और वो बाहर आ नहीं आ पा, तो ये जितनी बार भी टच करेंगे वो उतना ज्यादा बड़ा होता जाएगा और बड़ा। और ये खासतौर से इसलिए होता है कि जो मेल होते हैं वो ज्यादातर रो नहीं पाते, फीमेल्स के साथ ऐसा होता है कि वो कहीं छुप करके या दोस्तों के साथ या रिश्तेदारों के साथ वो आंसू की तरह से रो लेते हैं, और जब रो लेते हैं तो देयर इज ए टेक्निकल वर्ड, इसको कहते हैं कैथारसिस, उन आंसुओं के साथ वो इमोशन भी बह जाता है। लेकिन मेल के साथ ऐसा नहीं हो पाता, मेल हर जगह रो नहीं पाता है, तो रोने ना पाने की वजह से, वो आंसू ना बहाने की वजह से, वो आंसू जो हमारे यहाँ एक कूलिंग सिस्टम है जो इमोशन को लेट गो करने का सोर्स है, आप उसको ब्लॉक करके रखते, तो ऐसा ब्लॉकेज वो कहीं ना कहीं डिजास्टर क्रिएट करता है। इसके लिए जरूरी ये है कि मेंटल हेल्थ जैसी स्टिग्मा को हटा करके उससे जुड़ी बातें खुल के करी जाए, और ये मानना चाहिए कि किसी को भी कोई इशू कभी भी हो सकता है, मेंटल इशू हेल्थ में इशू जो स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, इट इज जस्ट लाइक अवर फिजिकल डिजीज एज अ फ्लू, फ्लू और कोल्ड जैसे हमारे लिए आमतौर पे है वैसे ही ये डिप्रेशन और एंग्जाइटी भी है, कभी भी हो सकता है, कैसे भी हो सकता है। इस स्ट्रेस सबसे बढ़िया चीज है कि आप बात करें, बात करेंगे तो बहुत सारे रिजॉल्व हो जाएंगे इश्यूज जो आगे आ करके बहुत प्रॉब्लम में आ सकते हैं। तो काउंसलिंग के थ्रू भी हम लोग यही चीजें ट्राई करते हैं कि जितनी ज्यादा बात हो और ऐसा एनवायरमेंट बने कि पर्सन अपनी बात कॉन्फिडेंटली कह सके, और जैसे ही वो कहेगा उसके तरफ से बहुत सारे डिजीजेस खत्म हो जाएंगे जो तो आगे चल के उसको सफर करने वाले। जी सर, जी सर, वेरी नाइस. धन्यवाद सर फॉर शेयरिंग दैट. दैट्स रियली वेरी नाइस. तो ये निवेदन है सभी से, काउंसलर से मिले, झिझकना नहीं, सामने आए. जैसे हम आपने कहा फ्लू और कोल्ड जैसे नॉर्मल बिल्कुल है, वैसे डिप्रेशन में जाना और एंजाइटी फेस करना
ये सभी भी आम बात है, सब लोग इसको एक्सेप्ट करना है और आगे आके इसका इलाज भी करना है, सही लोगों के साथ बात करना है एंड समस्या को हल सुझाव लेके आना, सॉल्व द प्रॉब्लम। बिल्कुल दैट्स रियली नाइस सर। एक क्वेश्चन हमारे दर्शकों से एक क्वेश्चन आया है, दैट इज हमारी सोच कैसे हमारे शारीरिक संरचना को बदलती है, तो इसके बारे में आप क्या बताना चाहेंगे सर? बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि जो हमारे अंदर दिमाग में चल रहा होता है वैसा हमारी बॉडी में रिफ्लेक्ट होना शुरू कर देता है। आपने कुछ लोगों को देखा होगा जो एक तरफ सिर रख के ही चलते हैं, अक्सर बात भी करेंगे तो एक तरफ झुके हुए होंगे। उससे आप ये समझ सकते हैं कि वो किस तरफ का व्यू देख रहे हैं। अगर वो आगे की फ्यूचर की तरफ ज्यादा ध्यान देते हैं तो उनका हेड लेफ्ट की तरफ टिल्ट होगा और राइट साइड ऊपर देख रहे होंगे, और इस तरह की आदत बन जाती है उनकी। और इसी तरह से कुछ लोगों को आपने देखा होगा कंधे झुका करके चलने आए, वो कंधा झुका करके चलते हैं एक साइड टेढ़ा होकर के, या अगर पैर चल रहा है तो पैर घिस के चल रहे हैं। तो ये सारी चीजें आपको बताती हैं कि उनके अंदर का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम है। तो वो जो कॉन्फिडेंस लेवल कम होता है उसकी वजह से आपकी बॉडी जब वो पॉस्चर दिखाती है और उस पॉस्चर को करते करते दे आर यूज टू, आपने बहुत सारे ऑफिस में भी देखेंगे या लोगों को भी देखा होगा कि जिस चेयर पे वो बैठते हैं एक्चुअल में एक चेयर पे लेफ्ट या राइट वो एक तरफ प्रेशर देते जाते हैं और वो चेयर वहां से टेढ़ी हो चुकी होती है। तो वो इसलिए क्योंकि वो एक ही स्टेट में बैठे हुए बहुत देर तक इश्यू में रहते हैं और वो उससे बाहर नहीं निकल पा रहे। इसी तरह से शारीरिक संरचना हमारी चेंज हो जाती है, दैट मीन्स हमारी बॉडी के पार्ट्स ग्रो नहीं करते हैं या कुछ ओवर ग्रो कर जाते हैं, ऐसा भी हमारे लिए नुकसान हो जाता है। अगर हम बहुत ज्यादा अपनी नाक के लिए कंसर्न है कि मेरी नाक कैसे लग रही होगी, तो यकीनन मेरी नाक में डिसऑर्डर आना शुरू हो जाएगा। और इसी तरह से हम अपने स्ट्रक्चर को लेकर के जब ज्यादा कंसर्न होते हैं तो उस स्ट्रक्चर में एबनॉर्मेलिटी आने लगती, तो वो एबनॉर्मेलिटी हमारे बॉडी के स्ट्रक्चर को चेंज करती है। और ये स्ट्रक्चर हमारे बनावट, बालों में, आंखों में, या होट मुंह, जब आप कहीं देखेंगे लोगों के मुंह टेढ़े हैं तो वो टेढ़े भी इसी वजह से हैं क्योंकि उन्होंने एक इमोशन बहुत समय तक रखा अपने पास, या तो वो एनवी था या वो जेलेसी था या वो किसी को कहते होंगे हमें तुम्हारी वैल्यू नहीं, इंपॉर्टेंस नहीं, तो वो ऐसा मुंह बना करके रखते हैं, तो वो वैसे वैसे ही टेढ़े होते जा रहे हैं। इसी तरह से लोगों के हाथ, उंगलियों में आप देखेंगे तो वो उंगलियां टेढ़ी सी हो रही है, वो कहीं ना कहीं उन पे शॉक आ रहा है और वो शॉक अभी तक उसको ट्रॉमा से बाहर नहीं निकले, तो वो उनकी उंगलियां पैरालाइज सी हो रही है। अगर आप उनसे कहेंगे उंगली पूरी सीधे करो तो शायद नहीं कर पा रहे। तो इसी तरह से हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर हमारी सोच की वजह से चेंज होने लगता है। अगर हमारा बॉडी ज्यादा कूल और काम रखना चाहते हैं तो बेटर है कि हमारा इंटरनल पार्ट जो हमारा सबकॉन्शियस है वो जितना ज्यादा रिलैक्स हो, कूल हो, कंपोज्ड हो, आप देखेंगे आपकी फिजियोलॉजी वैसे ही हो जाएगी। आपने बहुत सारे लोगों को शोल्डर ड्रॉप देखा होगा, वो शोल्डर ड्रॉप इस वजह से है क्योंकि वो डिप्रेशन में, किसी दुख में हेल्पलेस है। अगर उनको हेल्प नहीं मिल पा रही तो दे आर फीलिंग लोनली, हारा हुआ सा, और जैसे ही उनको कुछ अच्छा मिलता है दे स्ट्रे। तो कभी भी हम अपनी फिजियोलॉजी को चेंज करके अपनी न्यूरोलॉजी को बदल सकते हैं और न्यूरोलॉजी को चेंज करके हम अपनी फिजियोलॉजी को बदल सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति आपको ऐसा दिखता है जिसकी फिजियोलॉजी थोड़ी सी डिस्टर्ब है, आप प्लीज उसकी फिजियोलॉजी को करेक्ट करें, आप देखेंगे तुरंत वो उस स्टेट से बाहर आकर के वापस हेल्दी स्टेट में आ जाएगा। जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर शेयरिंग दैट वेरी क्लियरली सर। ये अक्सर देखा गया, अगर कोई इंसान, थोड़े से लोग, सभी नहीं, थोड़े से लोग, अगर वो मानसिक बीमारी से जूझ रहे हैं, समझो उन लोग है इन डिप्रेशन एंजाइटी में, और हम मदद करना भी चाहें उनको, वो मदद लेने के लिए तैयार भी नहीं है, आते भी नहीं है, नहीं सब कुछ ठीक है, मैं ठीक हो जाऊंगा, मुझे अकेला छोड़ दो, तो इनके साथ क्या करना है और उनको कैसे बचाया जा सकता है, वो चाहे घर में हो लोग या अपने दोस्त या अपने क्लाइंट। सबसे पहली चीज होती है कि ट्रबल को या प्रॉब्लम को एक्सेप्ट करना। एक्चुअली पहली बात तो सब लोग ये मानते हैं कि मेरे साथ ऐसा हो ही नहीं सकता, किसी और के साथ होगा। और हमारी स्टिग्मा होने की वजह से सोसाइटी में मेंटल हेल्थ जैसे इश्यूज को हम इसलिए नहीं लेते क्योंकि मेंटल हेल्थ इश्यूज जैसे ही कोई बोलता है हमेशा उसको एक पागल या एबनॉर्मल का लेबल लगा दिया जाता है।
तो उस कैटेगरी में ना आए, इस वजह से कई बार हम अपनी बातों को बताते ही नहीं। बेस्ट होता है कि ऐसा कोई व्यक्ति, अगर आप लोगों ने नोटिस कर लिया है, ऐसा कोई पर्सन नोटिस करा है कि जो शायद मेंटल हेल्थ इश्यूज से जूझ रहा है, तो उसको किसी भी तरह से कोशिश करें कि उसको रियलाइज हो जाए, और अगर रियलाइज हो गया तो यकीनन वो अब वहां से बाहर निकलने की कोशिश करेगा। बहुत सारे लोग अपनी उसी मिजरी में रह रहे हैं, ऐसी मिजरी उन्होंने बना रखी हुई है कि वो कहते हैं मैं इसी हेल में अच्छा हूं, क्योंकि वो यूज टू हो गए हैं वैसे रहने के। अगर आप उनको बेटरमेंट देना चाहते हो तो एक्सेप्ट नहीं कर, बिकॉज कई बार हमारा ब्रेन चेंज के फियर में होता है, वो फियर में रहता है कि चेंज होगा तो चेंज के अकॉर्डिंग क्या मैं ढल पाऊंगा या नहीं ढल पाऊंगा, नई चीज अडॉप्ट कर पाऊंगा नहीं, तो ऐसे ही पड़े रहो, तो वो अपनी उन्हीं मिजरीज में पड़ा रहता है, उन्हीं परेशानियों में पड़ा रहता है और जीता चलता है। लेकिन जब वो चेंज होकर के आता है थोड़ा सा बाहर, तब वो डिफरेंस देख पाता है, और इसके लिए रेगुलर फॉलोअप चाहिए होता है, क्योंकि ब्रेन हमारा एक ऐसा है जिस तरह से कंडीशन हो जाता है, वो उस डिस्टेंस से, उस जगह से बहुत दूर तक नहीं जाता है चेंज के लिए, वो वापस फिर वहीं आता है क्योंकि वो उसका एक कंफर्ट जोन है। इसके लिए लगातार फॉलोअप चाहिए, फॉलोअप के साथ जो भी पर्सन इनकी हेल्प करना चाहता है उस पर उसका ट्रस्ट होना चाहिए, और वहां पर उसकी आइडेंटिटी को एज अ विक्टिम ना बना करके उसको एक ऐसा कॉमन चीज बताएं कि हाँ ये एक प्रॉब्लम है। जैसे हमारी सोसाइटी में कभी भी किसी को कोई प्रॉब्लम होती है तो हम उसके साथ आइडेंटिटी स्टिक कर देते हैं, जैसे कोई अल्कोहल अगर लेता है तो वी यूज टू से अल्कोहलिक, डायबिटीज है तो हम कहते हैं डायबिटिक, इस तरह से हम उसकी आइडेंटिटी के साथ उसकी ट्रबल को जोड़ देते हैं, जबकि वो ट्रबल टेम्परेरी है, उससे वो बाहर आ सकता है, लेकिन जब हम आइडेंटिटी बना देते हैं तो वो फिर से उसी आइडेंटिटी के जैसा बिहेवियर करना शुरू करता है। अगर कोई अल्कोहलिक है तो रेस्ट ऑफ द टाइम वो ओके है, एक सर्टेन टाइम पे वो अल्कोहल लेता है तो वो अल्कोहलिक हो जाता है। जैसे अगर मैं आपके माध्यम से बाकी लोग जितने भी जुड़े हैं मैं उनसे पूछूं कि आप में से जो लोग नॉन वेजिटेरियन है वो अपने आप को हाथ उठा लीजिए, तो अगर आप देखेंगे कि नॉन वेजिटेरियन वाले लोग हाथ उठा रहे हैं, और अब अगर मैं ये पूछूंगा कि जितने लोग वेजिटेरियन है वो हाथ उठाइए, तो जब मैंने वेजिटेरियन वालों को हाथ उठाने को कहा है तो नॉन वेजिटेरियन वाले इसमें से हाथ नहीं उठा रहे, जबकि दिन में या हफ्ते में मैक्सिमम टाइम दे आर कंज्यूमिंग वेजिटेबल, सबसे ज्यादा वो वेजिटेबल खाते हैं, नॉनवेज कभी कभी खाते हैं, बट दे कीप देमसेल्फ इन नेगेटिव कि मैं नॉन वेजिटेरियन हूं, भले ही वो ओकेजनली खाते हो या वीक में वंस एक बार खाते हो, लेकिन उन्होंने अपनी आप कैटेगरी बना ली नॉन वेजिटेरियन, तो दे आर स्ट्रिक्ट विद देयर आइडेंटिटी और उसी तरह से वो बिहेव करना शुरू कर देते। तो ऐसे अगर किसी के साथ प्रॉब्लम है जो एंगर इश्यूज हो, डिप्रेशन के हो, एंग्जाइटी के हो, तो वो इश्यू टेम्परेरी है, उससे बाहर निकाल करके उसे एज अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग अगर हम एड्रेस करेंगे तो उसके लिए हेल्प हो जाएगी। Thank you, Doctor. Dhanyavad for sharing that. That's really nice. You've given a wonderful example. Now, Doctor, हमने अक्सर देखा है पेरेंट्स बीमार हो जाते हैं, क्यों अपने बच्चे जो उनको पाल पोस कर बड़ा करे, पढ़ाए लिखाए और एक मुकाम पर लाकर खड़ा करे, वही बच्चे उनको फोन नहीं करते, मैसेज नहीं करते या घर नहीं आके मिलते, तो जो पेरेंट्स हट्टे कट्टे हैं धीरे धीरे से वो बीमार होने लगते हैं, क्यों बार बार अपने बच्चों के बारे में सोचना, शायद वो बच्चा उनके बच्चे बाहर देश में हो, या वो स्ट्रेस और टेंशन अंदर से लेते रहते हैं और अंदर से वो कूट कूट कर मरते रहते हैं, फिजिकली भी उनका बिल्कुल चेहरे पर दिखने लगता। तो एक अच्छा सुझाव ऐसे पेरेंट्स, ऐसे माताएं और यू नो फादर्स एंड मदर्स, कैन यू शेयर समथिंग फ्रॉम योर साइड हाउ टू ओवरकम दिस चैलेंज? हाँ, देखिए इसके लिए सबसे पहला जरूरी तो ये होता है कि पेरेंट्स ही पहल करें और अपने बच्चे से सिंस चाइल्डहुड एक अच्छा रिलेशनशिप बना के रखें, क्योंकि आज की जनरेशन में इश्यू ये होने लगा है कि एज अ पेरेंट वो सिर्फ एक एटीएम का यूज करते हैं, वो एटीएम बन के रह गए हैं और सिर्फ वो बच्चों की जरूरतों को, पैसा को जरूरत कर रहे हैं, अपनी एब्सेंस में वो सारी चीजें दे रहे हैं, तो यानी बच्चों को भी पेरेंट होने की कोई वैल्यू नहीं पता चल रही, उनको सिर्फ एक चीज मालूम है पेरेंट वो है जो हमारी जरूरतों को पूरा करते, बट इनकी इंपॉर्टेंस लाइफ में क्या है ये नहीं पता है। इस वजह से जब वो बड़े हो जाते हैं तो उनको पेरेंट्स के साथ बॉन्डिंग, उनके साथ जुड़ाव
वो नहीं पता चलता है, ना ही उसकी आदत होती है, क्योंकि उनको अलग रहना, अलग खाना, दोस्तों के साथ जाना, बाहर हैंग आउट करना या इस तरह की चीजों की आदत हो चुकी होती है, उनका लाइफस्टाइल ही बदल गया होता है। अब लाइफस्टाइल के बाद वो सर्टेन, जब पेरेंट्स बूढ़े हो जाते हैं, बुजुर्ग हो जाते हैं, ओल्ड हो जाते हैं, और तब उनको कंपेनियन की जरूरत पड़ती है, और उस कंपेनियन में वो अपने बच्चों को ढूंढना शुरू करते हैं, लेकिन बच्चे तब तक कंडीशन हो चुके हैं दूसरी लाइफस्टाइल के। और ऐसे में भी जो पेरेंट हैं वो कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में इंटरफेरेंस करते हैं कि तुम ऐसा ना करो, तुम ऐसा करो, तुम ऐसा ना करो, ऐसा करो। तो कई बार तो पूरी लाइफ उन्होंने, बच्चों ने ऐसी जी है जहां पे रोक टोक है ही नहीं, जो चाहते लोग करते थे। अब पेरेंट का इंटरफेरेंस हो जाएगा तो वो उनके साथ जुड़ते ही नहीं, और ये लोनलीनेस आ जाती है अपने पेरेंट्स पे। जब उनको एक कंपेनियन की जरूरत थी, जब सपोर्ट की जरूरत थी, तब उनके लिए वहां पर कोई भी नहीं था। इस वजह से आज की डेट में अगर आप देखेंगे तो ओल्ड एज होम में लगातार कुछ ना कुछ लोगों की आना बढ़ता जा रहा है, और वहां पर उनको सिर्फ एक चीज मिल रही है कि कोई ना कोई कंपेनियन उनके साथ बैठा बात कर रहा है, कोई कहानी सुना रहा है, कोई उनकी हेल्थ चेकअप कर रहा है, कोई उनको खाना खिला रहा है। क्योंकि आज की तारीख में भी हमारे यहाँ जो बच्चे हो गए हैं जिनके साथ हमने लाइफस्टाइल अच्छा नहीं रखा है, वो पेरेंट को इवन मेडिकल चेकअप के लिए भी ले जाना, डॉक्टर के पास ले जाना, एक बहुत बड़ा बर्डन समझते हैं, क्योंकि हमने शुरू से इस तरह का एनवायरनमेंट नहीं दिया है। तो नो डाउट वो देर तक कहीं ना कहीं लाइफ में आगे जा करके स्ट्रगल आता है और वो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाती है। तो ऐसे में पेरेंट को ये बोलना चाहूंगा कि अगर उनको ये बात रियलाइज हो जाती है कि हाँ उन्होंने कुछ ऐसा बच्चों के साथ अर्ली चाइल्डहुड में गलत करा है, तो इट्स नो हार्म टू से सॉरी। अगर वो आज की तारीख में अपोलॉजी कर दे हैं, और उस अपोलॉजी से अगर बच्चे को कहीं ना कहीं उसकी ईगो सेटिस्फाई होती है, तब वो उसके बाद आगे सोचता है कि हाँ ये पेरेंट मेरे लिए जरूरी है, हो सकता है शायद मैंने जो थॉट प्रोसेस बना रखा था वो कुछ और था, लेकिन एक्चुअल में मेरे पेरेंट अच्छे हैं। तो ऐसा अगर एक छोटा सा सेंसिटिव इश्यू जुड़ गया, इमोशन कनेक्ट हो गया, तो यकीनन वो पेरेंट्स को फिर से जुड़ जाएगा, और जुड़ने के साथ अच्छा सा रखेगा। और उम्र के साथ वाली चिंता नहीं है, बड़े हो गए हैं तो बड़प्पन भी शो कर लें, अगर वो शुरुआत करेंगे तो उनकी आगे की लाइफ अच्छी हो जाएगी, बजाय ईगो में या क्लैश में रहने के अपने आगे की लाइफ को बहुत ज्यादा दिक्कत में लाना। फिर आप देखेंगे कि बच्चे आपके साथ आसानी से कनेक्ट हो सकेंगे। थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू वेरी मच, दैट्स रियली वेरी नाइस, यू एक्सप्लेन दैट वेरी वेल, बहुत अच्छी तरीके से समझाए हमें, थैंक यू थैंक यू। सर। अभी अनुवांशिक बीमारियां क्या होती है इसके बारे में बता सकते हैं सर? बिल्कुल, अनुवांशिक बीमारियां जिनको हम लोग जेनेटिक डिजीजेस भी कहते हैं, यानी वो हमारी जनरेशन टू जनरेशन पास ऑन होती चली आ रही। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि हमारे एंसेस्टर ने किसी एक थॉट को पकड़ा और उसको वो रिजॉल्व नहीं कर पाए, या हो सकता है कोई ट्रॉमा, कोई डिप्रेशन, कोई एंग्जाइटी, या कोई और ऐसा इमोशन जिसको उनका सॉल्यूशन नहीं मिला, तो उनकी बॉडी के स्ट्रक्चर में जेनेटिक चेंजेस हो गए और उनकी बॉडी वैसी बन गई। जैसे हो सकता है उनको ठंड बर्दाश्त नहीं होती हो, या उनको गर्मी बर्दाश्त नहीं होती हो, या उनको किसी भी तरह का सेल्स में डिजीजेज आ रही हो, जैसे थायराइड हो, ग्लैंड में दिक्कत आ रही है, और कुछ ऐसे जिनसे भी उनके पास इंसुलिन बनना कम हो गया हो, यानी उनके अंदर डायबिटीज आ रही है। तो ये जब हमारी बॉडी में रहती है और उसके बाद ऐसे दो लोग मिलते हैं, और उसके बाद जब जनरेशन नहीं आती है, तो नई जनरेशन इनके ही सेल से, इन्हीं के जीन से बनती, तो जिनके अंदर जो जेनेटिक लैकनेस होगी, जो कमी पेशी होगी, तो नया रिप्रोडक्शन भी उसी कमी के साथ आएगा, यानी उसके अंदर भी वो कमियां होंगी, और वो कमियां आगे पास ऑन होती हैं जेनेटिक टू जेनेटिक, जेनरेशन टू जेनरेशन पास होता रहेगा। तो जो भी कोई पर्सन अगर अपनी जनरेशन, आने वाली जनरेशन को ठीक करना चाहता है, तो नो डाउट अभी से ठीक कर सकता है। मैं इसमें आपको एक बहुत अच्छा किस्सा सुना सकता हूं कि आपने भागीरथी का नाम सुन रखा होगा, जो गंगा को जमीन पे लाए, अर्थ पे लाए, और उन्होंने अपने बहुत सारे एंसेस्टर्स को रिलीज कराया गंगा लाने से। तो वो किसके लिए लाए? एंसेस्टर्स के लिए। एक्चुअल में वो अपने लिए लाए और अपने फोर जनरेशन के लिए लाए, क्योंकि जिन इश्यूज को हमारे एंसेस्टर्स, उनके एंसेस्टर्स सॉल्व नहीं कर पा रहे थे और इश्यू उनके पास पड़े हुए थे, उनको उन्होंने क्लीन कर दिए, नाउ अपने लिए ठीक हुए।
तो ऐसे मैं आपके माध्यम से ये बता दूं कि जितने भी यूथ हैं जिनको लगता है कि हाँ उनके अंदर कोई डिजीज के सिम्टम्स आ रहे हैं, उनको तुरंत थेरेपी लेनी चाहिए। थेरेपी लेके अंदर अपने क्लीनलीनेस करें ताकि उनका जेनेटिक चेंज हो जाए। आज आपको ये जान करके बड़ा ही अफसोस ही होगा कि हमारे यहाँ पे जितने भी डायबिटीज केस होते हैं उसमें से 20-25% वो बच्चे हैं जिनकी उम्र अभी 4 या 5 साल भी नहीं हुई। छोटे से बच्चे हैं, यानी टोटल जितनी भी डायबिटिक पेशेंट है उनमें से 25% का रेशियो 4-5 साल के बच्चे हैं, वो अभी से इंसुलिन ले रहे हैं। सोचिए उनकी लाइफ कैसे बीतेगी। इसका मतलब ये हुआ कि वो कहीं ना कहीं उस जेनेटिक डिजीज के शिकार हो गए जो उनके पेरेंट्स ने रिजॉल्व नहीं करी थी, उनके एंसिस्टर्स ने रिजॉल्व नहीं करी थी, और वो उस कमी के साथ पैदा हुए, तब वो आज इस जेनेटिक डिजीज के साथ आए। और यही इनके साथ लाइफस्टाइल होगी, अगर ये इसको क्योर नहीं करेंगे तो ये आगे वाली जनरेशन तक भी पास ऑन होगा। इसी तरह से एलर्जीज होती हैं, इसी तरह से इवन अस्थमा होता है, कई बार जेनेटिकली ट्रांसफर होता है एक दूसरे को। इसी तरह से स्किन डिजीजेज होती हैं, इसी तरह से बोन रिलेटेड डिजीज होती हैं। आप टोटल ये मान लीजिए कि जिस तरह की संरचना हमारी बनी हुई है, यानी जिस तरह का स्ट्रक्चर हमारा है, हमारा रिप्रोडक्शन भी ऐसा ही निकलेगा। लंबे पेरेंट्स होते हैं तो उनके बच्चे भी लंबे निकलते हैं, क्योंकि उनके हार्मोन्स, उनकी जीन्स उनको बढ़ने का काम देते हैं। जो थोड़े से बौने होंगे वो बौने होंगे। ऐसे ही स्किन कलर जो पेरेंटल होता है वही हमारे जनरेशन टू जनरेशन पास होता है। और आपको ये जान के अच्छा लगेगा कि हमारे जीन्स कभी भी अपने आप के अंदर चेंजेस ला सकते हैं। ऐसे केसेस देखे गए हैं कि लोगों ने अपने अंदर जेनेटिकली चेंज करा है। एक ऐसा केस है जिसमें कि आर्मी का जो सोल्जर था उसके हाथ का मरने के बाद कटे हुए हाथ एक लेडी को लगाए गए, तो उसके हाथ सिर्फ काले दिखते थे क्योंकि उसकी पूरी बॉडी गोरी थी। लेकिन कुछ समय बाद डलते डलते वो हाथ के सारे जीन्स, जेनेटिक सारे सेल्स जो कि टाइम बाउंड अपने चेंज होते हैं, वो चेंज होते रहे और उसकी पूरी बॉडी के साथ मैच कर गए। सेम कलर हो गया, सेम टेक्सचर हो गया, इवन सॉफ्टनेस भी वैसी हो गई जैसी बाकी पूरी बॉडी की स्किन की। तो हमारी बॉडी रोजाना अपने अंदर चेंजेस लाती है, ग्रो करती है, हीलिंग अंदर से होती है। तो जैसे ही हील करेगा बॉडी, नो डाउट स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा। हमें जब कभी चोट लगती है हम ऊपर बैंडेज लगाते हैं, तो बैंडेज का सबसे बड़ा काम होता है कि बाहर के इंफेक्शन से बचाना, लेकिन हीलिंग हमारी बॉडी अंदर से करती है, जिसको हम लोग प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं। अगर आपका ये बिलीफ है कि हाँ मैं ठीक हो रही हूँ, अच्छा ठीक हो रहे हैं, तो ठीक हो जाएगा। और ऐसे ही नोसीबो इफेक्ट होता है, जिसमें अगर हमारा नेगेटिव बिलीफ जुड़ गया है कि नहीं हम ठीक नहीं हो सकते, तो डेफिनेटली ठीक नहीं हो सकते। जी जी डॉक्टर, थैंक यू वेरी मच, दैट्स रियली नाइस, यू शेयर दैट वेरी वेल। नाउ डॉक्टर, वी गो ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। डॉक्टर पवन, नाउ आई'd लाइक टू आस्क यू, थोड़ी बीमारियां ऐसे हैं जो फिर इलाज हो जाता है उनका, लेकिन फिर थोड़े साल या महीनों के बाद में फिर रिलैप्स हो जाती है, फिर दोबारा इफेक्ट और अटैक करते हैं वो शरीर को, तो ऐसा क्यों होता है? जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है। मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जब भी कभी हमारे पॉजिटिव बिलीव, जो कि मैंने आपको भी बताया प्लेसिबो इफेक्ट्स, हमारे पॉजिटिव बिलीव हमें हील करने को एडवांटेज देते हैं, तो हम जल्दी हील होने लगते हैं, हमारी बॉडी रिकवर करने लग जाती है। फिर उसके बाद कभी ना कभी हमारे मीडिया के थ्रू, अखबार के थ्रू या कहीं रिसर्च के थ्रू अगर ये सुन लिया जाए कि दोबारा से वो बीमारी फिर से हो गई, या किसी को थी और फिर हो गई, या अगर वो इमोशंस फिर से वापस ट्रिगर करते हैं, तो हमारे एक एक सेल्स बॉडी के अपनी मेमोरी को फिर से वापस ले आते हैं और वो फिर से वो सिम्टम्स देना शुरू कर देते हैं। ऐसे बहुत सारे केसेस देखे गए हैं कि जो लोग कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी से ठीक हो गए थे, उसके बावजूद दोबारा उनकी जान गई उसी सेम कैंसर से, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्होंने उस इश्यू को रिजॉल्व नहीं करा। हीलिंग करने के बाद सबसे बड़ा काम होता है कि उस जड़ को खत्म कर दें। ये बिल्कुल वैसे ही हुआ कि हम पेड़ को ऊपर से काटते जा रहे हैं, लेकिन उसके रूट्स वहीं के वहीं रखे हुए, तो वो दोबारा से उगना शुरू कर देते हैं। और जब वो दोबारा उगते हैं तो रियली वो बहुत ज्यादा डिजास्टर करते हैं, क्योंकि इस बार जो हमारे थॉट प्रोसेस उनके साथ और पॉजिटिव बिलीव जुड़ा हुआ है, वो बहुत ज्यादा डिजास्टरेबल होता है, वो बहुत ज्यादा नुकसान देने वाला होता है।
इसलिए जो सिम्टम्स पहले कई सालों बाद आए थे, डिजास्टर कई सालों बाद हुआ था, डैमेज बहुत सालों बाद हुआ था, इस बार वो बहुत जल्दी हो जाता है और इससे जल्दी वो ज्यादा नुकसान करता है, रिकवरी नहीं हो पाती। तो इसलिए जरूरी है कि जब कोई पर्सन हील हो जाए, हेल्दी हो जाए, तो उसके बाद वो हमेशा ये कहे, नाउ आई एम अ हेल्दी पर्सन। वो बीमारी थी, आई थी और चली गई, बॉडी में थी चली गई, तो वो दोबारा सिम्टम्स अकर नहीं होंगे। लेकिन अगर हम ये बात मान के रखते हैं कि वो बीमारी है, टाइम बींगली मैं हैप्पी हूं या हेल्दी हूं, तो इसका मतलब हम अपने अंदर उसको पोजेशन दे रहे हैं, उसको अपनी बॉडी में अभी भी रख रहे हैं, और कभी भी मौका आएगा तो वो वापस बाहर आ जाएगी, रिफ्लेक्ट करेगा। जी डॉक्टर, धन्यवाद डॉक्टर, धन्यवाद, थैंक यू फॉर शेयरिंग दैट, दैट वाज रियली नाइस। डॉक्टर साहब, अभी हम ये जानना चाहेंगे, जो हम खाना खाते हैं घर में या बाहर से मंगा के खाते हैं, तो इसका प्रभाव हमारे शरीर पर, हमारे मानसिक सोच पर, क्या प्रभाव पड़ती है, इफ यू कुड शेयर दैट। बिल्कुल, आपने शायद बहुत पुरानी कहावत सुनी होगी, उसमें कहा जाता है, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन। दैट मीन्स व्हाट यू ईट इट्स रिलेटेड टू योर थॉट, कि आप जैसा भी खाना भोजन खा रहे हैं वो आपकी सोच को अंतर देगा। जब आप कभी देखते हैं कि कोई, हम लोग रिलीजियस इवेंट्स करते हैं, यानी धार्मिक कोई त्योहार मनाते हैं या कोई चीजें करते हैं जहां पे फास्टिंग करनी होती है, वहां पर पर्टिकुलर कुछ ऐसी ही चीजें खाते हैं जो हमें लाइट रखती, जो हमारे स्टमक को ज्यादा अपसेट नहीं करती, बहुत सात्विक और अच्छा खाना खाते हैं, लाइट फूड। लेकिन जब कभी हम पार्टीज करते हैं उस वक्त हम शायद खाने का रिस्ट्रिक्शन नहीं रखते हैं, और जब ऐसा हम कुछ खाते हैं ऊट पटांग जो हमारे पेट को आदत नहीं होती है, तो लोग देखेंगे आप सो नहीं पाते हैं, डाइजेशन प्रॉब्लम होने लगती है, ब्रेन कहता है ये नया क्या चीज आ गया, इसको कैसे कंज्यूम करूं और इसको कहाँ ले जाऊं, क्योंकि आपके पास एक ही ब्रेन नहीं है जो आपके सिर में रहता है। हमारे पास तीन ब्रेन है, एक सिर में है, एक हार्ट में है और एक पेट में गट। जब कभी भी आप कहते हैं ना, आपको अचानक से कुछ बुरी फीलिंग आ रही है, और उसके साथ हम बोलते हैं गट फीलिंग आ रही है, असल में आप ये कह रहे होते हैं कि आपका पेट सोच के बता रहा है देयर इज सम ट्रबल। गट फीलिंग, गट तो हमारा पेट है, तो आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि आपका हार्ट, ब्रेन और स्टमक, गट, ये तीनों एक दूसरे के साथ सिंक रहते हैं और तीनों एक दूसरे के साथ अपना कम्युनिकेशन लगातार करते हैं, और गट से जाने वाला कम्युनिकेशन 10 टाइम फास्टर होता है जितना कि ब्रेन से गट को जाता है। आप जब भी कोई पेन किलर खाते हैं तो वो पेट में जाती, जो खाना खाते हैं या स्लीप सोने की दवाई खाते हैं वो पेट में जाती, लेकिन हमारा ब्रेन सो जाता है। पेन किलर खाते हैं तो जाती दवाई पेट में है, लेकिन हमारा ब्रेन वैसे रिफ्लेक्ट करता है। तो गट का ट्रांसमिशन ब्रेन के साथ 10 टाइम फास्टर है। इसी तरह से जब आप खाना खाते हैं तो खाना खाने के साथ हमारे बैक्टीरिया, हमारे इनर, जिसको हम माइक्रोबायोम कहते हैं, जो हमारे पेट में कीड़े हैं, छोटे छोटे बैक्टीरियाज हैं, वो उसके अगर यूजफुल नहीं है, वो उनको पचा नहीं पा रहे हैं या उनको खा नहीं पा रहे हैं, उनको कंज्यूम नहीं कर पा रहे हैं, तो वो अपने ब्रेन को कहते हैं ये कुछ अलग चीज आ गई है, मेरी कैपेसिटी से बाहर है, हम नहीं संभाल पा रहे। तो नहीं संभाल पाने की वजह से उनको नींद नहीं आती, क्योंकि ब्रेन अब सारी एनर्जी लगाता है उसको कंज्यूम करने में। इसलिए कई बार ऐसा आप देखेंगे जब सुबह लोग फ्रेश होने जाते हैं तब भी वो ये कहते हैं मैं फ्रेश नहीं हो पा रहा, बिकॉज मेरा खाना अभी तक डाइजेस्ट नहीं हो पाया। तो आपके लिए सिंपल सा होता है कि जिस तरह से चीजें आप खा रहे होते हैं उसी तरह के आपका थॉट प्रोसेस बनना शुरू हो जाता है। तो इट्स रिक्वेस्टेड कि जितना भी लोग जंक फूड खाते हैं, इतना फास्ट फूड खाते हैं या बहुत ज्यादा स्पाइसी खाते हैं, तो ये सारी चीजें आपके गट को, आपकी गट की हेल्थ को इम्पैक्ट करती है, उसके सिग्नल्स को चेंज करती है, और जैसे वो सिग्नल चेंज होते हैं परेशानियां आती हैं, तो उसी तरह से आपका ब्रेन भी काम करने लगता है और वो डिस्टर्ब होता है। इसलिए ज्यादा अच्छा है कि कंज्यूम करें लेस ऑयल, लेस नमक सॉल्ट, और उसके साथ में लेस स्पाइस, ये तीन चीजों का ध्यान रखें। नमक, चीनी, तेल, ये कम रखिए तो आपके साथ आसान होगा। बैलेंस डाइट रखिए, और खास तौर से आपके सोने के बीच में और खाने के बीच में एटलीस्ट 1 से 1.5 घंटे का गैप होना चाहिए। आप देख रहे होंगे आजकल की भागदौड़ की जिंदगी में लोग 10-10 बजे खाना खा रहे हैं, 11 बजे खाना खा रहे हैं, वो टाइम ठीक से खाने का नहीं है, और उसके बाद हम आधा घंटा भी नहीं लगाते हैं और सो जाते हैं, तो हमारा ब्रेन सडनली
उस पर काम नहीं कर पाता। इसके लिए जरूरी है कि जब आप खाएं और सोएं इसके बीच में एटलीस्ट 1 से 1.5 घंटे का गैप होना जरूरी है, और जो आप खाएं वो शाम को रात में इजी हो अजीका हो। एक कहावत है कि सुबह का नाश्ता लाइक अ प्रिंस, दोपहर का खाना लाइक अ किंग, और रात का डिनर इस लाइक अ क्वीन। यानी रात को आप थोड़ा खाएं, और अगर टाइम बहुत ज्यादा भी हो जाए तो आप उसको कोई बात नहीं छोड़ सकते हैं, लेकिन ब्रेकफास्ट स्किप ना करें, क्योंकि जिस समय आप उठते हैं उस समय ब्रेन को एनर्जी बढ़ाने के लिए फूड चाहिए होता है, और वो फूड सप्लीमेंट से खा करके एनर्जी करता है। और मैक्सिमम टाइम आप देखेंगे तो हमारे यूथ, हमारे लोग जो प्रोफेशनल है, वो ब्रेकफास्ट ही स्किप कर देते हैं, बिकॉज वो देर से उठते हैं, और देर से उठने के बाद ऑफिस या काम पे जाने के चक्कर में वो ब्रेकफास्ट को स्किप कर जाते हैं, और ये आपके मेंटल कंडीशन को खराब करता है, मेंटल हेल्थ को खराब करता है। तो बेस्ट ये है कि डाइट इजी लें, और जिन लोगों का बायोमेटीरियल किस तरह का है वो डॉक्टर से चेक कराएं कि उनका बीएमआई हाई है या बीएमआई लो है, क्योंकि कई लोगों को खाना बार बार चंक्स में खाने की जरूरत पड़ती है, और कई लोगों को खाना देर में खाने की जरूरत पड़ती है। तो अगर आप फिजियोलॉजी को ये चेंज करा लेंगे, किसी फिजियोथेरेपिस्ट से जाकर के टेस्ट करा लें कि आपका बीएमआई कैसा है, यानी बॉडी मास इंडेक्स कैसा है, तो आप वैसी डाइट लें, आपको आसान होगा। सिर्फ इस बात पर ना जाए कि प्रोटीन बहुत अच्छा है, प्रोटीन बहुत अच्छा है, क्योंकि हो सकता है आपकी बॉडी ऐसी बनी है जो कि प्रोटीन ऑलरेडी वो कंज्यूम कर रही है, लेकिन आप एक्स्ट्रा प्रोटीन अगर खाएंगे बाहर से तो बॉडी इस तरह की है कि जितना उसको चाहिए उतना लेगी, रेस्ट वो वेस्ट में डाल देगी। तो पहले अपनी बॉडी का स्ट्रक्चर देख लीजिए, उसके बाद फिर आप काम करें। जी डॉक्टर, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दैट, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर। अभी एक लास्ट क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन क्या जरूर। है, तो सुबह में लोग देर से उठते हैं, डरते हैं उठने के लिए सुबह में, रात भर कुछ सोचते रहते हैं, और सुबह में जब उठते हैं तो फिर एक डर सा लगा रहता कि भाई मैं समाज को कैसे फेस करूं, आज का दिन मैं कैसे बिल्कुल फेस करूं, मुझे डर लगता है उठने से, तो मेरे बिस्तर में मुझे सुकून है, मैं आंखें बंद करके सो जाऊं, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं, तो इसका इलाज क्या है, इससे बाहर कैसे निकले? ये आपने बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव पॉइंट उठाया है। एक्चुअली जितने भी लोग आज की डेट में एडिक्शन के एक साथ में जा रहे हैं, उनको किसी भी तरह का एडिक्शन है, चाहे वो अल्कोहल हो, चाहे वो सिगरेट हो या कोई और सब्सटेंस अब्यूज, तो वो सारे इसी फियर के साथ, क्योंकि उनके पास क्या है कि एक प्रॉब्लम आई है और उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं मिला, और सोल्यूशन ना मिलने की वजह से हमारा ब्रेन अलार्मिंग पोजिशन में जाता है, वो कहता है जी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताओ। और जब आप सोने जाते हैं तो वो दिन भर की सारी चीजों का सॉर्ट आउट करता है ब्रेन कि हाँ सारे काम हो गए, बट ये प्रॉब्लम अभी तक हमारी सॉल्व नहीं हुई है, वो अलार्मिंग करता रहता है। और इसकी अलार्मिंग के लिए कई बार हम सोने के लिए कोई रात को सोने की दवाई लेते हैं, या अल्कोहल लेते हैं, या कोई और इस तरह का केमिकल यूज करते हैं जो थोड़ी देर के लिए हमें सुला देता है, लेकिन वो प्रॉब्लम अभी भी वही की वही। तो सिर्फ हम सोने का काम करते हैं और जैसे ही उठते हैं तो प्रॉब्लम फिर वही की वही अकर होती, और अब हमें उस प्रॉब्लम को फिर से फेस करना है। तो उसके लिए या तो फिर से हम कोई ना कोई सब्सटेंस अब्यूज या कोई एडिक्शन पालेंगे, और या फिर हाइड आउट के लिए हम कोशिश करते हैं कि हम जितनी देर में उठें उतना अच्छा है। That means हम प्रॉब्लम को डिले कर, इससे कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जब भी आप अलर्ट मोड में आएंगे वो प्रॉब्लम सामने रहेगी। इंस्टेड ऑफ डिले आपको चाहिए कि आप ये एक्सेप्ट करें कि यस देयर इज अ प्रॉब्लम नाउ, अब मेरे पास रिसोर्सेस क्या है, और उस रिसोर्सेस को लेने के बाद क्या मैं इसमें बेस्ट से बेस्ट सॉल्यूशन निकाल सकता हूं, और अगर मैं निकाल पा रहा हूं तो इट्स गुड, अगर नहीं मिल पा रहा है तो मैं कौन से ऐसे एक्सपर्ट को, कौन से ऐसे सिग्निफिकेंट पर्सन है जिसको मैं कंसल्ट करूं, डिस्कस करूं, तो वो मेरी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे। अल्टीमेटली जब तक वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, आपका ब्रेन उसको हमेशा अलार्मिंग स्टेज में रखेगा और आपको कभी भी रेस्ट नहीं लेने देगा। तो ऐसे लोगों को आप देखते हैं कि ज्यादातर नींद से जुड़ी प्रॉब्लम आने लगे, वो रात को सोते नहीं है, और दे आर यूज टू टेकिंग स्लीपिंग पिल, वो सोने की दवाइयां खाना शुरू कर देते हैं, गोलियां लेना शुरू कर देते हैं, और उसके बावजूद भी जिस दिन वो ज्यादा इस प्रॉब्लम को कंसर्न करते हैं वो सोने की दवाइयां भी उन पे काम नहीं करती, उसके बाद वो उसकी डोज बढ़ाना शुरू कर देते हैं। इट इज जस्ट लाइक एडिक्शन, कि उनको लगता है कि इसके बगैर नहीं सो पाएंगे, बिकॉज जब तक वो प्रॉब्लम फेस नहीं कर रहे हैं तब तक उनके साथ ये इश्यू रहेगा। और मैक्सिमम लोग, जो लोग स्लीपिंग पिल्स लेते हैं, जिन लोगों को नींद ना आने की बीमारी है,
या नींद में बड़बड़ाने की बीमारी है या सडनली जग जाने की दिक्कतें हैं, वो सारे इन्हीं प्रॉब्लम से हैं कि उन्होंने एक अनरिजॉल्व इश्यू और अनरिजॉल्व कंडीशन सिचुएशन का सामना नहीं कर पा रहे हैं जो उनके लेवल से हो पा रहा है। तो बेस्ट है कि अगर उस सिचुएशन को हैंडल कर लें, फेस कर लें और उससे ओवरकम निकल जाए, तो देखेंगे ये स्लीप डिस्टर्बेंस की जितनी भी बीमारियां हैं, जितनी दिक्कतें हैं, ये सारी सॉल्व हो जाएंगी। आपको कोई भी पिल्स या एक्सटर्नल केमिकल्स लेने की जरूरत नहीं, सिर्फ उस एक इश्यू को एड्रेस करने की और उसको रिजॉल्व करने की जरूरत। जी डॉक्टर, थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमें बहुत अच्छी तरीके से समझाए एक इश्यूलेस माइंड और एक डिजीज फ्री बॉडी कैसे रख सकते हैं। यू गिव बिल्कुल सेवरल टिप्स, यू गिवन अस द राइट वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग आर बॉडी एंड आर माइंड। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे मंच पर दोबारा आइए और शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आपका मंच वाकई ऐसा अच्छा है जिससे बहुत लोगों को बेनिफिट मिलता है। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आगे के लिए, बहुत अच्छा, और आपके सारे ऑडियंस को मैं एक हेल्दी लाइफ जीने के लिए बेसिक्स देता हूं कि वो सारे हेल्दी रहें और आप लोगों के साथ जुड़े रहें। थैंक यू। थैंक यू सर वेरी मच। थैंक यू फॉर बीइंग ग्रेट एंड काइंड। यू नो वी आर अ वेरी हम्बल पर्सन। जहाँ हमने देखा है आपका जो सोच है, आपका मन है, आपका जो दिल है, सिर्फ एक या दो लोगों से नहीं, पूरे समाज अच्छा रहना है, सभी लोग अच्छा रहना है, सबके बारे में सोचते हैं, और आप बड़े नेक इंसान है। सो आई लाइक द मैसेज दैट यू हैव गिवन टुडे, दैट इज एन इश्यूलेस माइंड एंड अ डिजीज फ्री बॉडी, हाउ टू स्टे सेफ। थैंक यू सर सो मच फॉर टेकिंग आउट द टाइम। बहुत थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद, नमस्ते। नमस्ते सर। माय डियर फ्रेंड्स, विद दिस वी कम टू एन एंड टू द इंटरनेशनल फैब टॉक्स फॉर टुडे। वी हैड अ ग्रेट टाइम, अ लर्निंग एक्सपीरियंस अबाउट आवर माइंड एंड बॉडी, हाउ द माइंड अफेक्ट्स द बॉडी एंड हाउ वी कुड ओवरकम द चैलेंजेस। सर हैज गिवन अस सेवरल टिप्स। विद दिस वीड लाइक टू कम टू एन एंड एंड साइन ऑफ फॉर टुडे सेशन। प्लीज डू शेयर दिस वीडियो विद द राइट काइंड ऑफ पीपल, शेयर इट इन डिफरेंट ग्रुप्स सच दैट दे कुड बेनिफिट एंड अंडरस्टैंड वॉट हैज बीन शेयर्ड। And if you like what the International Fab Talk team is doing, stay connected with us. Like, comment, subscribe, and share to the International Fab Talks. And above all, give importance to yourself. Love yourself, love your family, and love the environment. Stay safe. Thank you, sir. Thank you.